टीवी में साउंड का प्रॉब्लम है, तो चलिए हमें इसे ठीक करना है। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं टीवी में जो है साउंड फुल दिया हुआ है और साथ ही सेटअप बॉक्स से भी साउंड फुल है और यहाँ पे सनसनाहट की आवाज़ आ रही है। तो आप देख सकते हैं कि ये सनसनाहट की आवाज़ आ रही है, इसका मतलब टीवी का स्पीकर ओके है। प्रॉब्लम सेटअप बॉक्स से है, तो हम इसे ठीक करेंगे। इसको ढीला करते हैं और इसे ओपन करते हैं। यहाँ रेड एंड वाइट ऑडियो के लिए एंड येलो वीडियो के लिए पोर्ट दिया हुआ। तो चलिए मैं आपको फ्रंट साइड से दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं कि मैंने दोनों ऑडियो पिन के बीच का जो कनेक्शन था उसे मैंने कट किया है और ऊपर वाला वाइट पोर्ट को मैंने एक जंपर वायर या कैपेसिटर के थ्रू भी आप जोड़ सकते हैं। मैंने कैपेसिटर का इस्तेमाल किया, तो मैंने कैपेसिटर का फर्स्ट पिन को वाइट वाला पोर्ट का पिन पे कनेक्ट किया है और सेकेंड वाला पिन को आप देख सकते हैं कि मैंने जो है लास्ट इन पे जो है ये बोर्ड के, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं कनेक्ट कर रहा हूँ इस पिन पे और आप इसे सोल्डरिंग आयरन की मदद से कनेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं आपको इसे खुद से मैं सोल्डरिंग करके दिखाता हूँ कि कहाँ पे ये सोल्डर होगा और कैसे आप कनेक्ट कर पाओगे। आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, मैं इसे आखिरी इन पे कनेक्ट कर रहा हूँ जिससे अब इसकी साउंड की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो सबसे पहले हम दिखा देते हैं आपको कि मैंने कैसे कनेक्ट किया है। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं कि मैंने कैपेसिटर का इस्तेमाल किया है जंपर वायर की जगह पे। तो यहाँ पे दो पिन हैं और ये दोनों पिन में से सबसे पहले आप देख रहे हैं ये वाला पिन जो है ये पूरी तरह से कनेक्टेड है, जबकि दूसरा टूटा हुआ है। ये ऑडियो पिन है दोनों। हम यहाँ बीच से इसे ब्रेक करते हैं और कैपेसिटर या जंपर वायर को एक सिरे को यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे और फिर इसका जो दूसरा सिरा है कैपेसिटर का वो आप यहाँ पे मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ कि आपको कहाँ पे कनेक्ट करना है। तो यहाँ ये आखिरी में मैंने कनेक्ट किया है, आखिरी पॉइंट पे आप देख सकते हैं। तो इस पॉइंट पे आपको कनेक्ट करना है जिससे आपकी जो है साउंड की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। आपको फिर से वैसा ही साउंड मिलने लगेगा जैसा आप पहले यूज़ किया करते थे, जैसा आपका पहले से साउंड था। तो चलिए अब हम साउंड को चेक करते हैं कि कैसा साउंड आ रहा है। अरे ताजमहल बनवाना शाहजहां की भूल है, उसके पास पैसा अपने हाथ में